वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा। हसीब अकरम वल्द मोहम्मद अकरम। हसीब आप रेडी हो तो आ जाओ बेटा, शाबाश। आप हमारे इस पूरे बैच के सबसे लायक बच्चे हैं, बल्कि पूरे बैच के ही क्यों, पूरे कॉलेज के भी कहना चाहिए। आप टॉपर हैं, शाबाश। अभी देखेंगे कि आखिरी टेस्ट के अंदर आपने स्पीड लूज तो नहीं कर दी। इससे पहले जो आपकी स्पीड आ रही थी वो मुकम्मल ही आ रही है। इस दफ़ा भी मेरे ख्याल में इसी तरह से एक आपसे क्वेश्चन दिया आप मुझे बता दें, माइक्रोसॉफ्ट पेंट किस लिए इस्तेमाल होता है? ड्राइंग का सॉफ्टवेयर है, ड्राइंग करने के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, शाबाश। आप रेडी हैं तो फिर बैठ जाए और अपना टेस्ट दें। फोकस करेंगे जी। हसीब हमें क्या सकोगे, शाबाश। उसके हाथ पे कोई चलाना लॉन्ग पे लिख रहा है, शाबाश। इसकी स्पीड बहुत अच्छी है। अच्छा, हाथ सही रखने हैं, ये भी हम हर दफ़ा बात करते हैं कि हाथ होम रो पर भी होने चाहिए। भले आप टॉप रो या बॉटम रो का भी टेस्ट दे दें, हाथ होम रो पे रखिए। हाँ यार, ये गाने जो है वो पाल, हाँ वो कॉपीराइट आ जाता है गानों की वजह से, क्योंकि इसमें किसी बच्चे ने मुझे सॉन्ग गाया था। क्या बात, क्या बात। इसके बाद सुभान की बारी है। हसीब वेरी गुड, वेरी गुड। 59 आपका स्कोर है। आ जाए मेरे पास। गलती हैं देख के मुझे बताइए। 39 और टाइम स्पेंड हुआ है 1 मिनट 7 सेकंड। हाँ वेरी गुड, शाबाश। 50 से आप ऊपर ही रहे हैं। कुछ दफ़ा तो आपका स्कोर 60 से भी ऊपर जा रहा था, 68 भी जो है। लेकिन खैर हाँ कोई बात नहीं। ये जो हमारे जॉब के लिए रिक्वायर होते हैं वो 40 वर्ड पर मिनट होते हैं। आप तो कम से कम जो है वो 60 के करीब हम आप हैं, तो आपके बड़े ज़्यादा चांस हैं कभी कंपटीशन में आप जाएं तो उसमें आप इंशाल्लाह विन करें। शाबाश, नंबर बिल्कुल आपके पूरे हैं, 25/25। और इसी तरह से ये कंप्लीट चलता है। शाबाश, वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश, थैंक यू।